हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारी नई वीडियो में। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम अपने वीवो के फ़ोन में जो नोटिफिकेशन रिंगटोन होती है उसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो अगर नोटिफिकेशन रिंगटोन को चेंज करने के लिए हमको क्या करना होगा, जो मोबाइल सेटिंग्स होती हैं उसको हमें ओपन करना है। मोबाइल सेटिंग्स को ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ से इंटरफेस शो होता होगा। तो गैस ऐसा इंटरफेस शो है तो गैस क्या करना है हमको, यहाँ पे आपको साउंड ऑप्शन शो होगा तो साउंड ऑप्शन पे हमको क्लिक करना है। साउंड ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस सिंपली यहाँ से हमको जो नोटिफिकेशन साउंड है उसको हमें चेंज करने के लिए नीचे स्क्रॉल करना होगा। स्क्रॉल करने के लिए गाइस यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन का ऑप्शन शो होता होगा। तो क्या सिंपली हमको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे हमको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे हमको जो नोटिफिकेशन रिंगटोन है यहाँ पे आपको बहुत सारी शो होती होंगी सिंपली। तो गाइस हमको कुछ नहीं करना है, गाइस सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस हमारी जो नोटिफिकेशन रिंगटोन है हमारी सिंपली सिलेक्ट हो जाएगी। अगर गाइस आप ऐसे करके पूरा बैक कर देते हो तो आपकी जो नोटिफिकेशन साउंड है नहीं होगी, नहीं लगेगी, मतलब सिलेक्ट नहीं होगी गाइस। तो दिखा देते हैं आपको। तो देखिए गाइस यहाँ पे हमने नोटिफिकेशन साउंड सेलेक्ट किया था, यहाँ से म्यूट हो गया गाइस ऑटोमेटिकली, मतलब सेलेक्ट नहीं हुई। अगर गाइस आप इसको सेलेक्ट करोगे ऐसे करके तो एक एक बैक करना है गाइस। सिंपली एक एक बार क्लिक करोगे और एक एक बार क्लिक करने के इसको हटा दोगे तो गाइस आपकी जो नोटिफिकेशन रिंगटोन है सिंपली लग जाएगी। तो गाइस हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ लग चुकी है। और गाइस अगर आपको कस्टम रिंगटोन लगानी है तो आप सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट करोगे और ऐसे करके हम बैक कर देंगे। बैक कर देते हैं गाइस। देखो गाइस लग चुकी है ना, बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद गाइस हम फिर से आपको ट्यूटोरियल दिखा देते हैं सिंपली। देखिए गाइस आपकी जो नोटिफिकेशन साउंड है वो आपकी यहाँ पर सिलेक्ट नहीं हुई। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी रिंगटोन होती है तो सिंगल एक एक बार क्लिक करके आप इसे सिंपली बैक कर दोगे सिलेक्ट करने के बाद। तो गाइस हमारी जो नोटिफिकेशन साउंड है लग जाएगी। तो इस तरीके से अपने नोटिफिकेशन साउंड को लगा सकते हैं अपने वीवो के फ़ोन में। तो गाइस आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा देना आप हो जाते गाइस। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।